और हम ऑटो की रिक्शा को लेके आते हैं अपने बच्चे। ये देखो बच्चे, हमारा ऑटो की रिक्शा। चलो इस ऑटो की रिक्शा को, चलो ऑटो वाले भैया। ओ भाई, इसने ठोक दिया। ये देखो भाई, इसने ठोक दिया भाई। ये देखो, अरे पलटा दिया भाई। जेसीबी को बुला के लो, जेसीबी वाले भैया इसको उठाओ, कैसे भी सही करो भाई, मुझे तो ऑटो सही है। अरे ये तो पलटा दिया ऑटो को। अब इसको सीधा और करना है, सीधा करना है। हाँ, ये भी हो गया। एक और बार सीधा करना है इसको। ओ हो गया, हो गया, हो गया, हो भाई। ये चेक करो, ये देखो ना। ओ तेरी, इसको पहले से करो। ये देखो, ये क्या है भाई, ऑटो वाले एक पहिए पे घुमा देते हैं ऑटो को। वाह, इसी वजह से पलट गया था तो ये। और ये देखो, हमारे पास कितने सारे खिलौने हो रहे हैं अभी। और जब